अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है टोयोटा करोला 13-14 मॉडल है, 12-13 मॉडल है। उसका इशू ये है वो गाड़ी कभी कभी घुट के चलती है बहुत ज़्यादा। फ्यूल पम्प भी ठीक है, फ्यूल इंजेक्टर भी ठीक है, और कभी कभी गाड़ी मिस फायरिंग भी करती है, और गाड़ी के अंदर कभी कभी जान रहती नहीं है, और फ्यूल एवरेज भी कम है गाड़ी की। तो चेक करते हैं इसमें क्या इशू है। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी वीडियो है, लाजमी नहीं इलेक्ट्रिक फार्ड हो। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको आगे वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। ये है जी गाड़ी, से करते हैं स्टार्ट। होगी स्टार्ट गाड़ी। इस टाइम अभी दे रही है 9.5 की अभी दे रही है ये गाड़ी, और गाड़ी के आरपीएम भी स्टेबल है बिल्कुल। देखें आप, आरपीएम गाड़ी का स्टेबल है। कभी कभी आरपीएम भी ड्रॉप करती है, अभी स्टेबल है, और कभी कभी बहुत तंग करती है। तो इस पर आज काम करेंगे। तो कंप्यूटर स्कैनिंग की है, कोई कोड भी हमें नहीं मिला इस पर। स्कैनिंग के ऊपर भी हमें कोई कोड नहीं मिला, तो उस पर काम करते हैं। तो देखें जी वीडियो। स्पार्क प्लग जो है आप देख रहे हैं है लाल सुर्ख। इसमें से फ़र्क इसमें है 2 नंबर प्लग में, ये हल्का ब्लैक है। गाड़ी में हल्की सी मिस फायरिंग है, पिक गाड़ी पकड़ती नहीं है। आज मैं आपको एक नया फॉल्ट दिखाऊंगा। ये भी गाड़ी में फॉल्ट हो सकता है, आपके ख्वाबो ख्याल में नहीं होगा यार, ये भी फॉल्ट हो सकता है गाड़ी में। तो स्पार्क प्लग जो इसका है 2 नंबर, ये ब्लैक हुआ है। तो हम चेक करेंगे सबसे पहले इसके इग्निशन कोयल, क्योंकि फ्यूल तो आ रहा है वहाँ पे, करंट वीक मेरे ख्याल में आ रहा है। पहले चेक करते हैं कोयल। हाँ, चल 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 चल। पहले नंबर वाली कोयल जो है वो सही करंट निकाल रही है, और जो चारों चारों इसकी कोयल है इन पर टेप लगी हुई है। देख रहे हैं आप, कोयलें चारों चारों कमज़ोर है, मगर जो 2 नंबर वाली कोयल है ये आप देख रहे हैं, ये आगे से भी करंट निकाल रही है और साइडों से भी करंट निकाल रही है। ये तो कोयल ठीक नहीं है। और उसके बाद जब हम तीसरा कोयल बाहर निकालते हैं तो गाड़ी काफ़ी सारी वाइब्रेशन करती है। गाड़ी जैसे बैठ जाए, जैसे गाड़ी बैठ जाए ऐसा होता है। और साथ ही जैसे ही जो सी कोयल निकालता भी ऐसे होता है, गाड़ी पूरा आरपीएम ड्रॉप करती है, फिर ऊपर लग जाती है। तो जो इसकी 2 नंबर कोयल है वो हम चेंज करेंगे, ये ख़राब है। कोयलें चारों ख़राब मगर हैं बड़ी महंगी, 12-15 हज़ार की सर अच्छी कोयल मिलती है। देख रहे हैं 2 नंबर जो प्लग है ये भी काला है, और 2 नंबर कोयल भी ठीक नहीं है। तो ये हम लोगों ने ये पड़ी हुई है काबली, ये हम चेंज कर देंगे इसको। ठीक है जी। उसके बाद हम इसको बाहर निकाल के चेक कर लेते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये साइडों से करंट नहीं निकाली, सिर्फ जहाँ से आगे से करंट निकल रहा है अच्छा खासा तेज़ है। तो ये कोयल ठीक है, ये हमने चेंज कर दी। अब गाड़ी में फायरिंग नहीं है, अब गाड़ी में मिस फायरिंग ख़त्म हो गई। अच्छा जी, अब गाड़ी में मिस फायरिंग बिल्कुल नहीं है। ये जो कोयल है ये बिल्कुल A1 काम करेगी, हमने चेंज की है, और गाड़ी भी होगी है स्मूथ। मगर 3 और 4 पे इसने आरपीएम ड्रॉप किया। अब चेक करना है हमने कि गाड़ी बैठती क्यों है, घुटती क्यों है, पिक क्यों नहीं लेती। हम लोगों ने इसका एक किंडर खोल लिया है। जैसे ही मैंने इसका एक किंडर खोला है तो मुझे इस पाइप के ऊपर जो है शक पड़ गया है कि इसके अंदर टेप सी लगी हुई है। तो मैंने ये खुलवाया है, क्योंकि सब चीज़ें ठीक हैं इसकी। एयर सेंसर, ऑक्सीजन सेंसर, फ्यूल पम्प, फ्यूल इंजेक्टर, कैटलाइटिक कन्वर्टर गाड़ी का A1 है। मगर जैसे पैप खोला है तो हमें कुछ नहीं मिला, सिर्फ टेप मिली है, मुंह के आगे कुछ भी नहीं है। तो मैंने जो पाइप है इसका एक किलोमीटर का वापस लगवा दिया है। अब मैं इसका एयर मास फ्लो सेंसर खो रहा हूँ वो चेक करने के लिए कि उसके आगे तो कोई चीज़ नहीं आ रही। क्या वजह है, गाड़ी ड्राइव करते हैं एवरेज भी नहीं देती गाड़ी, और पिक भी बहुत कम है। तो ये गंदा हुआ है, मगर इसके आगे कोई चीज़ नहीं है। इसको हम साफ़ करके वापस लगा देंगे। इसको कार्बन क्लीनर के साथ उसको स्प्रे से साफ़ कर लिया, हवा मार के साफ़ करके हम इसको वापस लगा देंगे। ये बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई फॉल्ट नहीं है।
जो आज मैं दिखाऊंगा आपको फॉल्ट, आप भी हैरान रह जाएंगे कि इग्निशन कोयल हल्की सी शॉर्ट कर रही थी, मुकम्मल काम छोड़ा हुआ नहीं था उसने, मगर वो हल्की मिसिंग थी गाड़ी में। उससे गाड़ी इतना डाउन नहीं हो सकती है। एक सिलेंडर काम सही नहीं करता, प्रॉपर काम नहीं करता एक सिलेंडर। एयर सेंसर हमने लगा दिया है और मुझे शक उस टाइम पड़ गया था इस गाड़ी के ऊपर, जब इसके ऊपर टेप लगी हुई थी बैक साइड पे, आगे से टेप नहीं थी। जैसे ही मैंने इसका एयर क्लीनर खोला है, देखें बिल्कुल ये ओपन, इतना ओपन होता है। खोला है तो मैं क्या देखता हूँ कि जहाँ से ये एयर लेता है वहाँ किसी ने ये इसको इतना सा बड़ा सा वो आगे डक्ट लगा के बंद किया हुआ है। मेरे ख्याल में ये गाड़ी सीएनजी के ऊपर चलती रही है। ये मैं बाहर निकालता हूँ, आपको दिखाता हूँ। यहाँ से गाड़ी एयर जो है वो बहुत कम मिलती है। जब गाड़ी को आप खींचते हैं तो गाड़ी घुट जाती है, क्योंकि उसके आगे इग्निशन कोयल हमने लगा दी, फ्यूल इंजेक्टर चेक कर लिए, सारे फिट हो गए माशाल्लाह। अब आते हैं इस तरफ, दो पेज लगे हुए हैं, दोनों पेज खोलने पड़ेंगे इसके। ये देखिए आप आपके कहाँ फ़र्क है। ये फॉल्ट बंदे को नहीं मिलता, स्कैनर के ऊपर नहीं मिलता, इलेक्ट्रिक फॉल्ट नहीं है, ये बंदे को एक्सपीरियंस के हिसाब से मिलता है। ये देख रहे हैं, मैंने दोबारा लगाया, निकलवाया, देख रहे हैं बिल्कुल तंग सा सुराख है। ये इतना बड़ा उसका गैप होता है, यहाँ से इजीली गाड़ी एयर लेती है, इजीली गाड़ी यहाँ से एयर लेती है। ये देख रहे हैं आप, मामूली सा ये सुराख है इसका। जब गाड़ी को खींचते हैं तो एयर फिल्टर जो है वो ज़्यादा सख्त होता है और गाड़ी को पिक लेने देता नहीं है। ये लोग मेरे ख्याल में सीएनजी के लिए लगाते हैं। तो अब हम करते हैं इसकी फिटिंग। ये देखें ज़रा आप, अब कितना गैप है। ये फॉल्ट था गाड़ी के अंदर, एक हल्की सी कोयल कमज़ोर थी और दूसरा इसका एयर वाली साइड से ब्लॉकेज थी, जिसकी वजह से एयर फिल्टर थोड़ा सा भी गंदा हो जाए उसके बाद गाड़ी पिक छोड़ देती है, क्योंकि गाड़ी को एयर सही नहीं मिलती, फिर और फ्यूल एयर नहीं बनती गाड़ी की। तो ये आपको एक्सपीरियंस से आएगा, किताबें पढ़ने से नहीं। कभी कभी किताब ज़रूरी होती है, कभी कभी स्कैनर ज़रूरी होता है, और मगर आपका जो एक्सपीरियंस है वो बहुत ज़रूरी होता है एक चीज़ को समझने के लिए। यार आया इश्यूज़ क्या आ रहा है, मसला क्या आ रहा है, क्यों इस तरह हो रहा है। आप स्कैनर पे चेक कर लेंगे इसकी एयर, तो वो भी ठीक आएगी, वैल्यूज़ इसकी ठीक आएंगी, क्योंकि एयर तो हल्की हल्की आ रही है। तो ये फॉल्ट हमने कर दिया है क्लियर। अब हम इसका एयर फिल्टर वगैरह लगाते हैं, फिटिंग करते हैं, फिर गाड़ी को रोड पे ड्राइव करते हैं। ड्राइव करने के बाद चेक करेंगे कि इसकी फ्यूल एवरेज बढ़ी या नहीं। तो 9.5 पे की फ्यूल एवरेज है तो बहुत कम है। 1300 सीसी है, मैनुअल है, XLI, ये GLI है, सिविल कलर की ये गाड़ी है। तो ये अब फिटिंग करने के बाद गाड़ी को ड्राइव करते हैं और चेक करते हैं। 9.5 एवरेज बहुत कम है, इसकी कम से कम 13 होनी चाहिए, 13, 14, 13, 14 या 12, 13 ये होनी चाहिए लोकल में इसकी फ्यूल एवरेज। तो गाड़ी को इस फिटिंग के बाद गाड़ी को हम ड्राइव करेंगे। तो जब आप ये चीज़ें देखें कि आपके सब चीज़ें ठीक है, तो आप इन चीज़ों को भी देख लिया करें। कभी कभी ऐसे फॉल्ट भी होते हैं। मैं हमेशा एयर पैप बहुत ज़्यादा चेक करता हूँ, उनकी एयर टाइट करता हूँ कि हल्की सी भी एयर कहीं से ना लीक हो, ये मैं ज़रूर चेक करता हूँ। और वायरिंग को मैं चेक करता हूँ। इसमें कोयल लगा दिए हैं, स्पार्क प्लग हमने उनसे चेंज किए हैं, सिंपल लगाए हैं जो इसके अपने आते हैं डेंसो के, वो लगाए हैं। और आप सारी फिटिंग कर लेते हैं माशाल्लाह, उसको टाइट कर लेते हैं। उसके बाद गाड़ी को ड्राइव करेंगे और ड्राइव करने के बाद ही मैं आपको दिखाऊंगा कि अब गाड़ी के अंदर इम्प्रूवमेंट आई है कि नहीं आई, और इंशाअल्लाह गाड़ी आप बेहतर हो जाएगी। क्योंकि हमने तो ये फॉल्ट दूर किया हुआ है, आपके लिए को शेयर करने के लिए वीडियो बनाई है। पहले फॉल्ट ट्रेस कर लिया था, फिर उसके ऊपर वीडियो बनाई है, ताकि आपको भी ये नॉलेज मिले, आप मतलब सेंसर के पीछे न पड़ रहे। कभी कभी ये इशू भी आते हैं, अक्सर औकात एयर मास प्रोसेसर के आगे टेप लगी होती है, तब भी ऐसे इशू होता है। लोग सीएनजी वाले लगा देते हैं, तब भी ऐसा इशू आ जाते हैं। मगर जब वहाँ लगी हुई थी तो वहाँ पे मैंने जब पैप उतारा तो बिल्कुल ठीक था।
मगर शक पड़ गया था कि कहीं ना कहीं से ब्लॉकेज इसके अंदर है। तो गाड़ी का काम माशाल्लाह मुकम्मल हो गया। माशाल्लाह गाड़ी का काम मुकम्मल हो गया। आपने देखा, गाड़ी करते हैं स्टार्ट, गाड़ी स्टार्ट हो गई और 9.5 की एवरेज है इसकी, तो इसको हम कर लेते हैं जी 0। अब गाड़ी को करते हैं ड्राइव, फिर चेक करते हैं कि हमारा काम सही हुआ कि नहीं हुआ। माशाल्लाह गाड़ी का काम मुकम्मल हो गया। इस टाइम गाड़ी की जो एवरेज है 13.5 पे है। आरपीएम आपको लग रहा है ऊपर नीचे, क्योंकि मेरा ज़रा वीडियो बनाना मुश्किल हो रही है मुझे बनाना, तो मेरा एक्सीलेटर पे पाँव आगे पीछे हो रहा है। तो फॉल्ट था इसका, देखा आपने डक्ट बंद किया हुआ था जिसकी वजह से, और इग्निशन की वायर इसकी शॉर्ट थी, इसलिए गाड़ी पिक नहीं दे रही थी और फ्यूल एवरेज नहीं दे रही थी। फ्यूल एवरेज माशाल्लाह गाड़ी की अच्छी हो गई है और पिक भी गाड़ी की अच्छी हो गई है। माशाल्लाह गाड़ी की पिक अच्छी हो गई, फ्यूल एवरेज बेहतर हो गई, गाड़ी A1 हो गई। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज पार्ट टाइम कैम करें, दोस्त फिक करें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।